अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है थर और जो मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है वो बजरीज का केज के हवाले से है कि बजरी का ब्रीडिंग केज का साइज़ क्या होना चाहिए। बहुत सारे इश्यूज़ जो हैं वो केज से ही आते हैं। शुरू स्टार्टिंग जो प्रोसेस जो है वो केज साइज़ है। अगर आपका केज साइज़ ठीक नहीं होगा तो इश्यूज़ आके बहुत सारे चलते हैं। तो अभी जैसे कि सीज़न स्टार्ट होने वाला है, ब्रीडिंग सीज़न, बहुत सारे दोस्त नया सेटअप लगा रहे हैं, वो केज ख़रीद रहे हैं, तो उनको ये आसानी हो जाएगी कि उनको केज साइज़ क्या ख़रीदना चाहिए। केज साइज़ जो बजरी का होना चाहिए, उसकी जो लंबाई है, फ्रंट जो है 24 इंच 2 फुट होना चाहिए। डीप जो है वो 1 फुट 12 इंची होना चाहिए। 12 इंची या 1 फुट दोनों एक ही बात होती है, ठीक है। और हाइट जो है वो 15 इंच होनी चाहिए, ठीक है। और बॉक्स जो है वो हमेशा इस साइज़ के अंदर बॉक्स बाहर होगा, ठीक है। और अब हम चलते हैं मेन मकसद, जो छोटे केज के अंदर नुकसानात क्या होते हैं, इसको हम कवर करते हैं। अच्छा, जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आप आसानी से मेरी वीडियो देख सकें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे मेन जो इशू आता है वो बर्ड्स के अंदर चर्बी का आता है। अगर केज साइज़ छोटा आता है, आप दोस्त रखते हैं, अक्सरियत देखा होगा, वो 12 खानों वाला और 14 खानों वाला केज होता है, उसका साइज़ 15 इंच होता है और 15 बाई 15 का होता है। कुछ ऐसे होते हैं 15 इंच उनकी डीप होती है और 1 फुट जो है वो फ्रंट होता है और इंक्लूडिंग बॉक्स उसके अंदर होता है। तो ये बर्ड्स के ऊपर जुल्म होता है। इसमें क्या नुकसान होते हैं? सबसे पहले बर्ड्स ब्रीडिंग नहीं कर पाते इस केज के अंदर, ना मीटिंग सही से होती है, और अगर हो भी जाए तो इतना अच्छा ही प्रोग्रेस नहीं रहती। तो चर्बी सबसे मेन इश्यू जो आता है उसमें चर्बी, क्योंकि इनको जब फ्लाइंग सही नहीं मिलती तो बर्ड्स को जो है वो चर्बी आ जाती है। और चर्बी जब आ जाए बर्ड्स को, तो आप दोस्तों को पता होगा, जिस बर्ड्स को एक दफ़ा चर्बी आ जाए फीमेल को, वो ब्रीडिंग नहीं करते, ठीक है। चर्बी का इशू बहुत कॉमन इशू, और ये चर्बी आती सिर्फ 99% जो है वो 90% जो है वो चर्बी सिर्फ इस वजह से आती है कि उसको फ्लाइंग अच्छी नहीं मिलती, केज छोटा होता है, ठीक है। और सेकंड जो है वो एग बाइडिंग होती है। एग बाइडिंग भी इस वजह से भी एक बहुत बड़ा इसका हाथ होता है कि अगर आपके पास फ्लाइंग बर्ड्स को सही नहीं मिल रही, वो अगर सही से उड़ता नहीं है तो उसके एग बाइडिंग लाजमी होती है। और भी बहुत सारे रीज़न होते हैं, लेकिन एक रीज़न एग बाइडिंग का ये भी होता है, क्योंकि हम केज के हवाले से बात कर रहे हैं तो इसमें हम ये चलेंगे। अगर फ्लाइंग सही नहीं मिलेगी तो बर्ड्स को एग बाइडिंग होगी, इस पर एक्सपायर होने के चांसेस होंगे। अब बदहज़मी, जब जाहिर सी बात है एक चीज़ को, एक उड़ने वाला बर्ड्स है, परिंदा है, तो जब इसको फ्लाइंग इसको सही से नहीं मिलता है, क्योंकि जितनी इसकी फ्लाइंग है तो ये कभी भी जो है वो ब्रीडिंग इसको बदहज़मी होगी, खाना हज़म नहीं करेगा और बहुत ज़्यादा बीमारियां, मोशन लगने के और इस तरह के सारे इश्यूज़ जो हैं वो क्रिएट होते हैं। जब बर्ड्स की हेल्थ फ्लाइंग सही ना हो तो बहुत जल्दी जो है ऐसे बर्ड्स बीमार होते हैं। अच्छा, लाइफ कम हो जाती है। आपने देखा होगा कॉलोनी के जो बर्ड्स हैं उनकी हेल्थ अच्छी होती है, और जो सिंगल केज के बर्ड्स हैं उनकी हेल्थ इतनी अच्छी नहीं होती। उसका रीज़न यही होता है कि उनको फ्लाइंग अच्छी मिली होती है। अच्छा, उनके कलरिंग में फ़र्क आता है। जो कॉलोनी बर्ड्स होते हैं उनकी कलरिंग और उनकी फिनिशिंग जो है वो बेहतर होती है सिंगल केज बर्ड से। उसकी रीज़न यही है कि उनको फ्लाइंग अच्छी मिली होती है और इनकी फ्लाइंग अच्छी इतनी नहीं होती है। उनका वेट भी कम होता है और ये बर्ड जो हैं वो हैवी हो जाते हैं। उसके बाद ब्रीडिंग फ़र्क आता है। जो आपके पास बड़े केज में बर्ड्स होते हैं वो आप साल के चाहे 4 से 5 कलच दे देंगे, लेकिन ऐसे बर्ड जो हैं वो 3-4 कलच देंगे और लाइव एज, ब्रीडिंग एज कम हो जाती है। जैसे कि अगर आपने छोटे केज में रखा हुआ है जिसका साइज़ 1 फुट बाई 15 इंची है, तो उसकी जो है वो 1 साल या 8-9 महीने ब्रीडिंग करता है। उसके बाद मादी को चर्बी आ जाती है, उसके बाद फीमेल ब्रीड नहीं कर पाती, तो ये इशू आता है, ब्रीडिंग एज जो है वो कम हो जाती है। ये बहुत सारे दोस्तों के सवाल थे कि हमारी बर्ड्स जो हैं वो ब्रीडिंग नहीं कर रहे हैं, तो ब्रीडिंग नहीं करते या फिर ब्रीडिंग करते हैं, 3-4 ब्रीड करने के बाद जो है वो फीमेल की जो है वो चर्बी आ जाती है, ये बीमारी में हो जाता है या मेल एक्सपायर हो जाते हैं। और रीज़न सिर्फ यही होता है कि वो केज छोटा होता है, उनकी फ्लाइंग नहीं होती। आपने देखा होगा जब बॉक्स के अंदर होता है और 15 इंची की होती है तो बर्ड्स कभी भी उड़ नहीं पाते, फ्लाइंग नहीं करते, सिर्फ जंपिंग करके ऊपर बैठ जाते हैं। बहुत छोटी सी जंपिंग करते हैं, ऊपर बैठते हैं और बॉक्स में चले जाते हैं। मादी अक्सर ये देखा होगा या आपने देखा होगा, मादी जो है वो कुलिया से निकलती है, बॉक्स से निकलती है और वो चोंच से पकड़ के जो है वो जाली को उड़ती नहीं है, चोंच से पकड़ के नीचे आती है और खाना खाती है, पानी पीती है और दोबारा जो है वो जाली पकड़ के चोंच से ऊपर चले जाके कुलिया में बैठ जाती है। तो इससे जो है वो मादी ख़राब हो जाती है और जो है ब्रीड नहीं कर पाती, और ये सारे नुकसान जो हैं वो छोटे केज के हैं। अब जो मेरी इंशाल्लाह कल आने वाली वीडियो है उसमें मैं आप दोस्तों को सबको बताऊंगा कि फार्मिंग केजिंग क्या होते हैं, केज साइज़ क्या होते हैं तमाम बर्ड्स के। इंशाल्लाह बहुत जल्दी कल ही इंशाल्लाह ये वीडियो अपलोड कर दूंगा। जो साइज़ होते हैं ब्रीडिंग केज साइज़ क्या होते हैं हर बर्ड्स के, XYZ फ्रेंचेस से लेके गिरे पैरेट तक के, इंशाल्लाह मैं आप दोस्तों से कल आने वाली वीडियो में ये शेयर करूंगा। उम्मीद है आप दोस्तों को वीडियो अच्छी लगी होगी।
कमेंट्स करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।